बाइक एकदम परफेक्ट चल रही है। बट फाइनली वी आर बैक विद आवर बाइक वीडियोज। हम इस बाइक की सर्विस इस बार खुद नहीं करेंगे, हम इसको लेके जाएंगे गुड्डू के पास। थंबनेल टाइटल देख के समझ हो गए होंगे आप कि यार क्या होने वाला है इस वीडियो में। तो मेनली बात यही है कि यार अगर मैं चाहता तो इसकी सर्विस मैं खुद घर पे कर सकता था, बट उसके कुछ रीजन है कि मैं इसकी सर्विस घर पे क्यों नहीं करना चाहता। यार देखो, ना मैं एक मैकेनिक हूँ, ना मेरे पास मैकेनिक जितना एक्सपीरियंस है, ना ही मैंने ऑटोमोबाइल रिलेटेड कोई भी इंजीनियरिंग कर रखी है। तो जहाँ पे थोड़ी बहुत समस्या होती है वहाँ पे मुझे उसी के पास जाना पड़ता है। वैसे कुछ कुछ समस्या हम देख के पता लगा लेते हैं कि इसमें ये समस्या, पर उसको चेंज करने में यार थोड़ी सी आदत पतली होती है और मैं रिस्क नहीं लेना चाहता अपनी इन बाइकों पे, क्योंकि यार अगर मैं इस पे रिस्क लूंगा और इन फ्यूचर वो काम बिगड़ जाता है तो उस टाइम पे भाई जो जेब से पैसा जाएगा वो बहुत ज्यादा जाएगा। और अब हम उस प्लेटफॉर्म पे नहीं खड़े जहाँ पे हमारे पास कुछ भी पैसा आ रहा है, तो मुझे थोड़ा देख के कदम रखना पड़ रहा है। चलो यार इस बाइक को ना गुड्डू के पास लेके चलते हैं और मैं बताता हूँ कि क्यों इस बाइक की सर्विस गुड्डू के पास हुई है। तो फटाफट लेके चलते हैं। भाई अपनी बाइक तो पार्क हो चुकी है अंदर की साइड, बस फटाफट इसकी सर्विस स्टार्ट करते हैं। कार्बोरेटर का काम तो बाद में देखेंगे, क्योंकि मेरे हिसाब से परमिशन में आ जाए ना वो यही प्रॉब्लम है। तो फटाफट इसको ओपन करते हैं और एयर फिल्टर निकालने का ट्राई करते हैं। सबसे पहले तो सीट ओपन करनी पड़ेगी। मैं अकेला बंदा हूँ और मैं घर पे सर्विस नहीं कर रहा, तो ट्राइपॉड नहीं है, तो जो काम होगा ना वो आधे उसमें दिखाता रहूँगा। एयर फिल्टर ओपन कर लिया और इसकी हालत कुछ ऐसी है। अब इसको फटाफट पेट्रोल से वॉश करते हैं, थोड़ा सा इंजन ऑयल डालते हैं और इसको फिट करते हैं। सबसे पहले जब तक ये बाइक है ना कूल डाउन हो जाएगी, फिर उसके बाद हम इंजन ऑयल ट्रेन करेंगे। बट सबसे पहले ये काम करा जरूरी है, ये करते हैं। यही हिसाब से एयर फिल्टर की हालत है ना, इसका मतलब सर्विस तो मांग रही थी भाई, क्योंकि एक तो बिल्कुल खड़ा हो गया और एयर इनटेक हो ही नहीं जाता इसका। तो इसको वॉश करते हैं यार। एयर फिल्टर तो हमारा डेड हो चुका, तो नया मंगवाया है, और जब तक हमारी एयर फिल्टर नया आएगा तब तक हमारी भी बाइक है वो भी कूल डाउन हो जाएगी। तो लेट्स वेट फॉर दैट। ये है हमारा एयर फिल्टर। अब एयर फिल्टर डालने की तैयारी करते हैं। नया तो लिया, बस इसके ऊपर ना वो ये पुराना तरीका है कि इसके ऊपर थोड़ा सा इंजन ऑयल लगाएंगे ताकि ये थोड़ा सा ल्यूब्रिकेट हो जाए। मतलब इतना भी नहीं करना है कि इसमें से तेल टपकने लगे, बट इतना पकड़ना है कि डस्ट अगर इसके अंदर जाए तो वो जो ऑयल है वो उसको पकड़ पाए। थोड़ा सा इसको ऑयल से गिला करते हैं। अब थोड़ा थोड़ा तो हमारा लग चुका है इसके ऊपर, पर पता नहीं यार आप लोग दिख क्यों नहीं रहा। देखो थोड़ा थोड़ा शाइनिंग आ रखी ना, ये एयर फिल्टर हमारा ऑयल्ड हो चुका थोड़ा सा। बट अब इसको फिट करना है, इसका जो इनर कवर है उसके अंदर डाल के। तो फटाफट ये काम करते हैं। ये देखो भाई ध्यान से, स्पार्क प्लग ब्लैक हो चुका है। उसका रीजन ये है कि एक तो एवरेज डाउन है, दूसरा इसके कार्बोरेटर में प्रॉब्लम है। कार्बोरेटर का जो सॉल्यूशन है वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, बट अभी के लिए ना हमें रीजन पता लग गया कि इसकी एवरेज और आरपीएम फ्लक्चुएट होने का प्रॉपर कारण क्या है। तो एक बार ना इसको साफ करते हैं और स्पार्क प्लग लगाने के बाद इंजन ऑयल डालने के बाद है ना एक बार दोबारा स्टार्ट करेंगे। इसको पता लगाएंगे कि अभी भी जो इसका आरपीएम फ्लक्चुएट हो रहा है, अगर हो रहा है तो फिर कार्बोरेटर में दिक्कत है। देखो स्पार्क प्लग में भी प्रॉब्लम हो सकती है, स्पार्क प्लग चेंज कर रहे। ध्यान से देखो भाई, इसमें पूरा का पूरा इंजन ऑयल निकला है, तकरीबन 1 लीटर, और ल्यूब्रिकेटेड भी है पूरा। उसका सिर्फ एक रीजन है, घर पे चल के बात करेंगे उसके बारे में, बट इंजन ऑयल भाई परफेक्ट निकला है। एक रीजन ये भी था कि मुझे सर्विस इस महाशय के पास करवानी पड़ी है। अगली बार नहीं आऊंगा तेरे द्वारा सर्विस कराना, ठीक है। देखो भाई अब ये शीशा एकदम साफ हो चुका, नीट एंड क्लीन। एक ये रीजन था, और दूसरा हमारा जो बाइक आरपीएम लूज कर रही है वो रीजन था यहाँ पे आने का, वरना मैं घर पे सर्विस करता, आपको पता है। लास्ट टाइम मैंने अपाची की घर पे की थी और पल्सर की भी घर पे की थी, बट आपकी बार पल्सर की इधर हो रही है। कोई नहीं यार, कभी कभार इनके भी पैसे बनने चाहिए। अगर हम ध्यान से देखें तो भाई हमारा जो आरपीएम है ज़्यादा फ्लक्चुएट नहीं कर रही है, हल्के हल्के फ्लक्चुएट कर रहे हैं। उसका रीजन ये भी हो जाता है कि नया इंजन ऑयल और नई सर्विस हुई है, तो उसकी वजह से फ्लक्चुएट कर रहा हो। बाकी स्टेबल सा लग रहा है थोड़ा सा। एक बार है ना इसकी राइड कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं, अगर डलेगा तो इन फ्यूचर डलवाएंगे। बट अभी के लिए ये प्रॉब्लम तो सोल्व हो चुकी है स्पार्क प्लग की, और मेरे हिसाब से बाइक की सर्विस भी डन हो चुकी है। बाकी आपको घर पे चल के बात करते हैं इसकी।
फाइनली वी आर बैक फ्रॉम द गुड्डू और हमारी बाइक की सर्विस हो चुकी है। आपको पता है यार, मैंने आपको कुछ चीजें दिखाई थी। सबसे पहला रीजन था कि आप देख पा रहे हो जो हमारे यहाँ पे इंजन ऑयल गेज है ये एकदम काला हो रखा था। बहुत पहले की वीडियो में दिखाया था और अभी भी दिखाया था, तो हमें इसको क्लीन करवाना बहुत ज्यादा जरूरी था। इसके ऊपर मैं रिस्क नहीं इसलिए नहीं ले सकता था क्योंकि जो इसके ऊपर ग्लास लगा हुआ है कंपनी फिटेड है 2009 हमारी पल्सर 150 और कंपनी फिटेड इस ग्लास को मैं अगर ये गलती से निकलते वक्त मेरे से टूट जाता तो मुझे नहीं पता मुझे इस ग्लास का रिप्लेसमेंट मिल पाता है या नहीं मिल पाता है। तो बाइक भी हमारी थोड़ी सी पुरानी हो रखी, तो ये भी एक छोटा सा इशू है। और दूसरा रीजन आपको पता है कि हमारी बाइक में आरपीएम इशू था, मतलब ऊपर नीचे आरपीएम ड्रॉप हो रहे थे। और आपको पता है कि लास्ट टाइम हमने इस बाइक का कार्बोरेटर रिपेयर करवाया था, उसकी वीडियो में अभी आई बटन में आ रही होगी। तो आप देख पा रहे हो कि उस वीडियो में मैंने इसका कार्बोरेटर रिपेयर कराया था और वो रिपेयर थोड़े दिन काम किया, तो भाई उसका कुछ फायदा नहीं है। इससे बेटर है कि मैं इस पे कार्बोरेटर डलवा लूं, तो उसके आने वाली वीडियो में हम बात करेंगे। बट अभी के लिए हमारा मेन जो फोकस था वो सर्विस था और हम सर्विस करवा चुके हैं अपने बाइक की। और जाहिर सी बात हमारी बाइक की थोड़ी साफ सुथरी भी दिखाई दे रही होगी क्योंकि यार सर्विस होने के बाद है ना इसकी चाल थोड़ी सी बढ़ गई है। अगर हम इंजन ऑयल की बात करें, हमने लास्ट भी कैस्ट्रोल पावर 1 क्रूज डलवाया था और जब हमने इसका ऑयल ड्रेन किया 1500 किलोमीटर के बाद, तो इसका ऑयल 1% भी कम नहीं हुआ था। इसका मतलब इस बाइक में परफेक्ट 1 लीटर इंजन ऑयल निकला था। 1 लीटर ही हम इसके अंदर इंजन ऑयल डलवाते हैं। अब अगर 1 लीटर इंजन ऑयल इसमें से निकला तो हमारी बाइक एकदम परफेक्ट चल रही है। बट अब जो E20 का हमारा दिक्कत है ये, उसके बाद हमेशा कुछ सोल्यूशन निकाल रहे हैं। क्या बता सुप्रीम कोर्ट ही हमारा कुछ साथ दे दे, वो ही बोल दे कि आपको E10 और E20 दोनों के फ्यूल डिस्पेंसर अलग अलग देने पड़ेंगे। इसलिए हम सोच रहे यार थोड़ा सा होल्ड करते हैं इन चीजों को। बट अभी के लिए जो बाइक के ऊपर मेंटेनेंस चल रही है उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। वैसे आपको पता है यार जो आरपीएम है वो अभी भी हमारी ठीक नहीं हुई है। कार्बोरेटर हमने क्लीन कराने के ट्राई करा बट कोई फायदा नहीं है क्योंकि इसको जितना आप ओपन करोगे उतनी ही आपकी प्रॉब्लम बढ़ती चली जाएगी। और दूसरा इशू आपको पता है कि इसका जो रियर रिम है उसमें भी प्रॉब्लम है, तो उसको भी हम देख रहे सोल्यूशन कब तक वो मिलता है। बाकी सर्विस होने के बाद हमारी बाइक चल तो अच्छी रही है। मैंने इसको थोड़ा सा राइड किया था उस टाइम पे, तो बढ़िया मजा आ रहा था। अब देखते हैं इसकी नेक्स्ट जब हम वीडियो डालेंगे उस पे क्या होता है। टू भी कंटिन्यू रहेगी ये वीडियो, बट नेक्स्ट पार्ट में आपको पता लगेगा कि कार्बोरेटर का हमने क्या करवाया है। चलो यार अब आपसे लेते हैं विदा। यू नो द ड्रिल, लाइक एंड शेयर द वीडियो एंड सब्सक्राइब द यूट्यूब चैनल।